ਇਹ ਉਸ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਸਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਖੜੀ ਹਾਂ। ਕੋਟਾਨ ਕੋਟ ਸ਼ੁਕਰ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਾਬਿਲ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਸੰਗਤ 'ਚ ਖੜੀ ਹੋ ਕੇ ਬੋਲ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਾਂਗੀ ਵਾਲੀਆ ਵੀਰ ਜੀ ਦਾ, ਚੱਡਾ ਅੰਕਲ ਦਾ ਔਰ ਸਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦਾ। ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਸੱਚਾ ਅਤੇ ਸੁੱਚਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਟਸ ਨੋਟ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਲ। ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸੰਗਤ ਮਾਲਵਿਆ ਨਗਰ ਦੀ ਰਹੀ ਹੋਏ ਜਾਂ ਸ਼ਾਲੀਮਾਰ ਬਾਗ ਦੀ, ਸਭ ਨੇ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਖਰੀ ਦਮ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਸੰਬੰਧ ਕੋਈ 30-35 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਮੰਮੀ ਦੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਗਤ ਨੇ ਉਨਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਔਰ ਵਨੀਤਾ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਨਾ ਕੋਈ ਗਿਆਨੀ ਹਾਂ, ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਕਥਾਵਾਚਕ ਹਾਂ, ਨਾ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਜੋ ਮੈਂ ਸਿੱਖਿਆ, ਜੋ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮੈਂ ਉਤਾਰਿਆ, ਜੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸੇਧ ਦਿੱਤੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿੱਤੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਾਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਝੇਲਣ ਦੀ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਸਭ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਪਿਛਲੇ 2-2.5 ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬੜੇ ਔਖੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹੈ, ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ, ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੋਇਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਹਿਲੇ ਖੋਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਡਾਊਨ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੜੀ ਔਖੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਸੀ, ਹਰ ਦਿਨ ਇੱਕ ਚੈਲੰਜ ਵਾਂਗਰ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ। ਪਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾਇਆ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ, ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ। ਇਸ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਦਿੱਤੀ, ਇੰਨੀ ਸੋਚੀ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਹਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਉਸ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਦਾ ਪੱਲਾ ਫੜ ਕੇ ਬੜੇ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਨੈਵੀਗੇਟ ਕਰ ਪਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਆਪ ਸਭ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੋਇਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਓ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੈਦ ਕੋਲ ਜਾਓ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਆਰਾਮ ਮਿਲੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਦ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਾਂ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਏ, ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਆਰਾਮ ਮਿਲਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਮਿਲੀ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਾਂ ਔਰ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਕੁਛ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਰਾਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਵਾਲੀਆ ਜੀ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹੀ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕੁਛ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਿਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਹੋਏ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਦੀ ਪੈਸੇ ਦੀ ਕਮੀ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਿਹਤਾਂ ਅੱਛੀਆਂ ਰਹਿਣ, ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬੜੇ ਮਧੁਰ ਹੋਣ। ਪਰ ਐਸਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ਮਰਾ ਦੀ ਨੱਠ ਭੱਜ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਾ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਇੱਕ ਲਾਅ ਹੈ, ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਲਾਅ, ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਉਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਮੈਗਨੇਟ, ਇੱਕ ਚੁੰਬਕ ਸ਼ਕਤੀ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋਗੇ ਉਹ ਚੁੰਬਕ ਵਾਂਗਰ ਵੈਸੀਆਂ ਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਜੈਸਾ ਕਰੋਗੇ ਵੈਸਾ ਭਰੋਗੇ।
इंग्लिश भी है ना, व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड. गुरबाणी च लिखा है, जो मैं किया सो मैं पाया, दोष ना दीजे अवर्जना. जो असी सोचते हैं, महसूस करते हैं और बोलते हैं, असी वही सब अपनी जिंदगी दे विच अट्रैक्ट करते हैं. तुहानू जान के हैरानी होएगी, असी पूरे दिन च 60,000 विचार साढ़े दिमाग चाहते हैं. 60,000 एंड जानते हो उन्हें चो नैगेटिव किन्ने होंगे? उन्हें चो नैगेटिव होंगे 85-90%. तुसी सोचो साड़ी जिंदगी का जो हाल है वो तो होना ही है ना फिर, क्योंकि असी अट्रैक्ट ही ही कर रहे हैं. पर असी किसी कभी भी इस चीज़ को मानते नहीं हैं कि असी अट्रैक्ट कर रहे हैं, असी ये वास्ते किसी ना किसी होर नू ब्लेम करते हैं. कभी कहने साडे माँ प्यो ने सानू साडे वास्ते पैसा नहीं जोड़िया, मैं अपनी बिजनेस ते नहीं लगा पाया, इस करके मैं अगे नहीं वध पाया, मेरा बॉस बहुत खराब है, बड़ा ही पार्शल है, जड़े उहदी चमचागिरी करदे उन्होंने प्रमोशन दिंदा है, मेरे माँ बाप ने मैनू पढ़न ही नहीं दिता, मेरी सस मैनू ए नहीं करन दिंदी, मेरा हसबेंड मैनू कित जान ही नहीं दिता. होर कुछ ना मिलिया तो असी किस्मत नू ही फटकार लैंदे आ, मेरी तो किस्मत ही खराब है. इस तो भी वध असी कदी कदी तो परमात्मा नू भी कहने ने आ, वाहिगुरु मेरी सुनदा ही नहीं, सारे दे काम करदा मेरे ही नहीं करदा. पर ए नहीं समझ आती कि असी अपने कर्मा करके, असी जो कर रहे हैं, जो असी सोच रहे हैं, उहदे करके वो हो रहा है जो साड़ी जिंदगी च हो रहा है. तुसी अपना नॉर्मल जिहा दिन अगर तुसी सोचो, कल का दिन ही समझ लो बेशक, सवेर तो शाम तक देखो तुसी किन्नी वारी कंप्लेन्स कीतियां है, किन्नी वारी लोगों नू क्रिटिसाइज किया है. जस्ट इमेजिन, जस्ट टेक अ पॉज एंड थिंक, सवेर तो लैके कल रात तक असी बाहर निकलते हैं, ट्रैफिक किन्ना है, देख किदा गाड़ी चला रहा है, रेड लाइट जंप करके चला गया. मतलब मैं हैरान होनी हाँ, मैं सवेरे मॉर्निंग वॉक वास्ते रामबाग जानी हाँ, तो लोग थोड़े झुंड बना बना के सैर कर रहे होंगे हैं. इनवेरिएबली चाहे वह जनानियाँ हैं चाहे वह आदमी है, किसी ना किसी की बदखोई कर रहे होंगे है, किसी ना किसी की बुराई कर रहे होंगे है. अगर असी अपने दिन की शुरुआत इस तरह कर रहे हैं तो सारा दिन किदा जाएगा? जदों असी कोई थॉट सोचते हैं, कुछ महसूस करके बोलते हैं, तो असी एक सर्कल शुरू करते हैं. सर्कल जितों शुरू होंदा है उत्थे वापस आके खत्म होंदा है ना, तो जो असी करते हैं, जो असी बोलते हैं, उन्हें वापस साढ़े घर घूम के आना ही है. देर इज़ नो वे कि वह ना आए, अज आए, कल आए, परसों आए. न्यूटन का लॉ कहता है एवरी एक्शन हैज़ ऑपोजिट एंड इक्वल रीएक्शन. रीएक्शन का मतलब है वही एक्शन दोबारा होएगा, ऑपोजिट तरफ तो आएगा तुहाडे कोल. तुसी मान लो अज सवेरे रिक्शे वाले नू ही झड़क दिता, तुहानू नहीं पता तुसी सर्कल स्टार्ट कर दिता है, उस सर्कल किद्दां घूम के तुहाडे कोल आएगा तुहानू नहीं पता. अज आएगा, कल आएगा, परसों आएगा, नहीं पता. चलो अज संडे है, मनिया तुसी अज काम ते नहीं गए, हो सकता कल जब तुसी काम ते जाओ तुहाडा कोई वेंडर, तुहाडा कोई कस्टमर, तुहाडा कोई इंप्लॉई तुहाडे नाल बदतमीजी करेगा या तुहानू उल्टा सीधा बोलेगा, तुसी कनेक्ट नहीं कर पाओगे कि मैं कुछ कीता सी, तुसी उहनू ब्लेम करोगे कि इन्हें मेरे नाल इस तरह किया. बट इट इज़ द सर्कल विच यू स्टार्टेड. इस सर्कल तुसी आप शुरू किया सीगा, उन्हें वापस तो आना ही है ना. अगर असी इस सर्कल शुरू कर रहे हैं तो असी अच्छे विचारां दा सर्कल भी तो शुरू कर सकते हैं ना. पर जाने अनजाने, बिना जाने असी डिफॉल्ट मोड च रहने हैं, और उस डिफॉल्ट मोड च की होंदा है, असी अक्सर कंप्लेन करते हैं. मैं छोटी जी गल दसदी, मैं घरों गड्डी कढ़ी है,
ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਆਪਣੇ ਕਾਲੋਨੀ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਡੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਰਕ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਹੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿਸੇ ਗਾੜੀ ਲਗਾ ਦਿੱਤੇ, ਕੁਛ ਦਿਖੀ ਨਾ ਰਹਾ ਪਿੱਛੇ ਸੇ, ਕੀ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕੰਪਲੇਨ ਕੀਤੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਪਕੜ ਸਕੀਏ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਕੜ ਲਿਆ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਇਹਦਾ। ਪਰ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਦਿਨ 'ਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੰਪਲੇਂਟਸ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿੰਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ, ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ। ਆਫ ਆਲ ਸਭ ਤੋਂ ਆਸਾਨ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਨ ਦਾ, ਉਹ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਨਾਓ ਅਗਰ 90% ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਵੈਸੀਆਂ ਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਬਣਾਉਣਗੀਆਂ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਕੰਪਲੇਨਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਮੌਕੇ ਮਿਲਣਗੇ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਨ ਦੇ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਕਿਸੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠੇ ਬੜੇ ਖਰਾਬ ਮੂਡ 'ਚ ਉੱਠੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਕੁਛ ਗਲਤ ਹੁੰਦਾ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਉੱਠੇ, ਚੱਪਲ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ ਪੈਰ 'ਚ, ਚੱਪਲ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਹੀ ਪੈਰ 'ਚ, ਪੈਰ ਮੁੜ ਗਿਆ। ਬਾਥਰੂਮ ਤੱਕ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਾਥਰੂਮ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੱਥ 'ਤੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬ੍ਰਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ ਤਾਂ ਟੂਥਪੇਸਟ 'ਚ ਟੂਥਪੇਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਝੱਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਹਰ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਝੱਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਹੜੇ ਕੱਪੜੇ ਕੱਢੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਟਨ ਟੁੱਟਾ ਨਿਕਲਿਆ, ਦੇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਟਾਫਟ ਜੁਰਾਬਾਂ ਔਰ ਸ਼ੂਜ਼ ਪਾ ਕੇ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਸਮੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਗੱਡੀ ਕੱਢਣ ਲੱਗੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਡੀ ਅੱਗੇ ਲਗਾ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਲੇਟ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਲਾਈਟ 'ਤੇ ਰੈੱਡ ਲਾਈਟ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਲਟਾ ਕੁਛ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਸੀਕੁਐਂਸ਼ਲੀ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਖਰਾਬ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਤਾਂ ਬੜਾ ਹੀ ਖਰਾਬ ਗਿਆ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਲ ਪਹਿਲੇ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਰਕਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਹਾਲੇ ਖਤਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ, ਤੀਸਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਰਕਲਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੰਪਲੀਟ ਹੁੰਦੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ, ਹੋਰ ਕੰਪਲੇਂਟਸ ਦੀਆਂ ਆਪ ਇੰਸੀਡੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਨਾ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਹੁਣ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ? ਉਸ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਕਰੀਏ। ਪਰ ਇਹ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਕਰਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਕਰਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਨਾ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਆਈ ਬਿਲੀਵ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ 10ਵੀਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀ ਜਦ ਮੈਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਿਆ ਸੀ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਤਦ ਤੋਂ ਕਰੇ ਜਾ ਰਹੀ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ। ਕਦੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਉਤਾਰਨਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਸਿਰਫ ਪਾਠ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਵੀ ਰੋਜ਼ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਸ ਅੱਖਾਂ ਫੇਰ ਲਈਆਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੂੰਹ ਚਲਾ ਲਿਆ, ਦੈਟਸ ਇਟ। ਪਰ ਜਦ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਜਦ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਤੁੱਕ ਜਹ ਪ੍ਰਸਾਦ ਛੱਤੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖਾਹੇ ਤਿਸ ਠਾਕੁਰ ਕੋ ਰੱਖ ਮਨ ਮਾਹੇ। ਅਗਰ ਇਹ ਇਸ ਇੱਕ ਤੁੱਕ ਨੂੰ ਵੀ ਪਕੜ ਲਈਏ, ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਖਾਈਏ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਗਰ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਕੇ ਖਾਈਏ, ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬਦਲ ਜਾਏਗੀ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਪੂਰੀ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੋ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਦੇ ਹਰ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਐਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਇਨਕੋਰਪੋਰੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਅੱਖਾਂ ਹੀ ਫੇਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਉਹੀ ਕੀਤਾ। ਜੈ ਪ੍ਰਸਾਦ ਛੱਤੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਖਾਹੇ ਤਿਸ ਠਾਕੁਰ ਕੋ ਰੱਖ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਜੈ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸੁਗੰਧਤ ਤਨ ਲਾਹੇ। ਜਦ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਰਫਿਊਮਸ ਲਗਾ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਹਣੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ,
पर यह कपड़िया वास्ते कभी असी शुकराना किया उस परमात्मा का जिन्हें सानू दिते है। देखो ना सड़कों पर किन्ने बैठे जिन्हों को कपड़े नहीं है, इन्ने सोहने सोहने मंदिर वांग कहिंदे ना, इन्ने सोहने मकान दिते सानू जिन्हां च असी बैठे हाँ, बारिश तो बचे हाँ, धुप चो बचे हाँ, पर सानू की हुंदा उहदा मकान मेरे तो वड्डा क्यों है, उहदे कोल इन्ना पैसा किदां, उहदे कोल दो दो मकान किदां है, मेरे कोल एक मकान क्यों है, मेरा मकान छोटा क्यों है। असी शुकराने भुल गए हैं। साढ़े बड़े बुजुर्ग जिहड़े सी ना वह शुकर च रहिंदे सी, संतोख च रहिंदे सी, बड़े सुखी रहिंदे सी। अपनी जिंदगी देख लो, स्ट्रेस एंगजाइटी इज द नॉर्म, छोटे बच्चों तो लैके वड्डे तक सारे स्ट्रेस्ड है। क्यों? क्योंकि जो है उहदी कदर नहीं है। जदों भी किसी नूं कोई तकलीफ आती है अपने जान पहचान वालियां च, रिश्तेदारां च, तो असी जाके उन्हूं की कहने है? कोई गल नहीं, रब ने तैनू दे किन्ना कुछ दिता है, कहने है ना असी सारे, शुक्र कर रब ने तैनू बहुत कुछ दिता है। पर कभी असी सोचिया रब ने सानू किन्ना कुछ दिता है? कहना सौखा होंदा है। ओनली डू लिप सर्विस, सिर्फ कह के छड़ दिने उन्हूं, उत्थे क्या उन्हूं छड़ के आ गए, अपनाया नहीं अपनी जिंदगी च। जब तुसी ए काउंट करना शुरू कर दे हो ना कि उस परमात्मा ने सानू किन्ना कुछ दिता है, असी तो उहदा शुकराना कर ही नहीं सकते जो कुछ उन्हें सानू दिता है। मैनू याद है बहुत साल पहले मैं मस्कीन जी की कथा सुनी, तो मस्कीन जी ने उहदे विच कहा कि सवेरे उठते ही तुसी अपने बिस्तर ते बैठे बैठे हाथ जोड़ के परमात्मा का शुक्र करना है कि उन्हें सानू एक नवा दिन दिता है। मैनू लगा कि बड़े सियाने बंदे है, कुछ कह रहे हैं, अच्छा ही होएगा। मैं शुरू कर दिता तद तो पता नहीं किन्ने साल हो गए, मैं उठन तो पहले, मंजे तो पैर थले रखन तो पहले मैं परमात्मा का शुक्र करती हूँ। पर इट वॉज जस्ट लाइक अ रिचुअल कि हाँ करना है। जदों ये शुकराने नू मैं अपनाया, जिन्नी गहराई नाल मैं वो शुक्र कर दी है ना सवेरे कि परमात्मा तेरा शुक्र तू अज दा दिन दिता है जीवन जीन वास्ते, तू टोटली डिफरेंट फीलिंग है। असी रात नू जब कीर्तन 16 पढ़ के सोने हाँ, किन्ने है साढ़े चो जड़े सोचते कि पता नहीं सवेरे उठांगे कि नहीं। वी ऑल टेक इट फॉर ग्रांटेड, असी मन के चलते हाँ कि राती सुत्या तो सवेरे उठना ही है, इस कड़ी वड्डी गल है। पर तुसी जानते हो अज किन्नी दुनिया च लोग है जेड़े अज सवेरे उठे ही नहीं है। ना शुक्र करने की गल कि असी अज सारे जिंदा हाँ, इत्थे बैठे हाँ, पर असी इस तरह जिंदगी जी ही नहीं। हुण ग्रैटिट्यूड करना क्यों है, शुकराने करने क्यों है? मान लो तुहाडे घर कोई खाने ते आया, तुसी उहदे वास्ते साग बनाया, सब्जियां बनाईयां, बहुत कुछ बनाया, उहनां नूं तुहाडा साग बड़ा ही पसंद आया, उहने कहा जी तुसी साग बड़ा स्वाद बनाया है। तुसी क्यों कहिंदे हो अगो, क्यों भैणों की कहिंदे हो, होर लाओ ना जी थोड़ा। इत्थे तक कि जदों जान लगदे है तो असं कहने थोड़ा पैक कर देनी है, तुसी नाल भी लै जाओ। उसी तरह परमात्मा है, जब असी उहदा शुकराना करते हैं ना, वो सानू भर भर के खुशियां दिंदा है, साढ़े सारे काज आप सवार दिंदा है। पर हुण तुसी कहोगे कि वाहिगुरु नूं शुकराने पसंद है, सिर्फ जिहड़े शुकराने करदा है उहनां दा ही काम संवारदा है? नहीं, वो तो बख्शिशां दा सागर है, वो तो हर वेले बख्शिश कर रहा है, सारियां ते बराबर कर रहा है। जिदां बारिश, अजकल बारिश का मौसम है ना, जदों बारिश आती है तो मेरा घर छड़ के तेरे घर या तेरा घर छड़ के उहदे घर, इदां तां नहीं बरसती ना, सारी जगह बराबर बरसती है। जिहदी बाल्टी बार पई है उहदी बाल्टी भरेगी, जिहदी गड़वी बार पई है उहदी गड़वी भरेगी, जिन्हें गिलास रखे उहदा गिलास भरिया। पर असी की कीता है,
असी तो भांडा ही मुद्दा मारिया है, असी तो अपना बर्तन ही मुद्दा किया है, सीधा रखा ही नहीं है, तो उस बख्शिश पेगी कि बख्शिश हर वेले कर रहा है, वो तो बेअंत है, हर वेले बख्शिश कर रहा है और सारिया ते बराबर बख्शिश कर रहा है। साडा ही भांडा मुद्दा है, मुद्दे भांडे नू सीधा किदा करना है और उस भांडे नू वड्डा किदा करना है, वो तरीका है शुकराना। जिन्ने शुकराने करोगे तुहाडा भांडा उदा ही सीधा हो जाएगा और वड्डा होंदा जाएगा और उहदी बरकतां उहदे च भरदियां जाणगियां। नाओ साडे की जिंदगी सब तो ज़्यादा परेशानियां वालियां तीन चीज़ा या चार चीज़ा होंदियां। सब तो पहली चीज़ जिहड़ी सब सानू परेशान करती है वह है साडे रिश्ते। इंसान दे रिश्ते हर जगह होंदे हन, घर च भी हैं रिश्ते, दोस्तां च भी हैं, आस पड़ोस च भी हैं, जिथे काम करदे आ उत्थे भी हैं, इत्थे तुसी बैठे हो साडा भी रिश्ता है ना, सात संगत दा रिश्ता। जिस रिक्शे च तुसी बैठ के आए हो उहदे नाल भी रिश्ता है, वह तुहानू लैके आया, तुसी पैसेंजर हो, रिश्ता है। हर जगह साडे रिश्ते है और रिश्ते सानू सब तो ज़्यादा तकलीफ देंदे है, सानू सब तो ज़्यादा इमोशनली हर्ट करते हैं साडे रिश्ते। और क्यों करते हैं? क्योंकि साड़ी एक्सपेक्टेशंस होंदियां है। छोटा जा रिक्शे वाला है, उन्हें क्या मैं गुरुद्वारे तक 20 रुपये लाऊंगा, असी कहने क्यों 20 लेंगा, 10 लगते हैं। वो 20 और 10 का डिफरेंस की होया? स्ट्रेस, गुस्सा, कहने ज़्यादा मंगे मेरे को, क्योंकि साड़ी एक्सपेक्टेशन सी कि 10 रुपये लेगा, उन्हें मंगे 20 रुपये। दैट डिफरेंस बिटवीन 10 एंड 20 गिव्स स्ट्रेस, वही सानू तकलीफ देंदा है। इसी तरह साडे रिश्ते, हर रिश्ते च सानू कोई एक्सपेक्टेशन होंदी है ना, बच्चे मेरी गल मनन और जब नहीं मनते स्ट्रेस, टेंशन, सुनते ही नहीं मेरी गल। पति पत्नी च साल हो गए मैं कहते हुए कि तौलिया इत्थे ना रख्या करो, सुनते ही नहीं। जिन्नी वारी वह तौलिया रखे तुहानू स्ट्रेस, क्योंकि एक्सपेक्टेशन है कि ना रखे और एक्चुअल की हो रहा कि वह रख रहे है। बड़ा सिंपल जहा इक्वेशन है स्ट्रेस का, एक्सपेक्टेशन माइनस रियालिटी, जो तुसी चाहते हो और जो एक्चुअल च हो रहा है उहदे विच दा जिहड़ा डिफरेंस है ना, वो तुहानू स्ट्रेस देंदा है, वो तुहानू नैगेटिविटी देंदा है। नाओ अगर यह हो रहा है तो असीं रिश्तियां नू सुधारीए किद्दां? साडी प्रॉब्लम की है, असीं हमेशा लोकां नू जज कर रहे हुंदे आ, यह बंदा इदां दा है, इहो जिहे कपड़े पा के आया, इहनू बोलन दी तमीज़ नहीं, असीं की कर रहे हैं? क्रिटिसाइज कर रहे हैं। और क्रिटिसिज्म की है? नैगेटिव। एक होर पावरफुल फॉर्मूला मैं आज तुहानू दस रही हाँ, अगर तुसी इहनू अपना लोगे ना अपनी जिंदगी च, तुहाडा कोई भी रिश्ता खराब हो ही नहीं सकता। मैं कितने पढ़िया, एक कंप्लेन अगर तुसी कर दे हो किसी बंदे दी, तुहाडा रिश्ता जिस लैवल ते है ना वो तो 10 पौड़ियां थले चला जाता है, एक कंप्लेन। हुण तुसी सोचो, तुसी अपनी जिंदगी का कोई भी एक इंपॉर्टेंट रिश्ता लो जिहड़ा भी तुहाडे वास्ते बहुत इंपॉर्टेंट है, और सोचो अज तक किन्नियां कंप्लेन्स, किन्नी वारी उहनू ब्लेम किया, किन्नी वारी उहनू क्रिटिसाइज किया। कोई हैरानी की गल है कि तुहाडा रिश्ता इस सिचुएशन च इस वेले किस तरह का है उहनां दे नाल? क्योंकि सानू पता ही नहीं इस गल का कि असी एवरी टाइम असी उन्हां दी कंप्लेन कर रहे हैं या उन्हां नू क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो साडा रिश्ता थले जा रहा है। इट्स लाइक अ ड्विंडलिंग स्पायरल, वो थले घुम के थले तक चला जाता है। तुसी देखिया होएगा लोग लव मैरिज करते हैं, शुरू शुरू च आपस बड़ा ही प्यार होंदा है, फिर हौली हौली एक दूजे दियाँ बुराइयाँ शुरू हो जाती हैं, वो करते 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 कई बार रिश्ता डिवोर्स तक आ जाता है।
क्यों? क्योंकि विच संभलिया नहीं, पता नहीं चलिया कि हो की रहा है। अगर इस चीज़ का एहसास हो जाए कि एक कंप्लेन, मैं यदि एक बुराई कीती तो मेरा रिश्ता 10 पौड़ियाँ थल्ले चला जाएगा, तो असी सोचांगे बोलन तो पहले। नहीं भी पता चलता कई बारी, क्योंकि मैं ऐ वाला फॉर्मूला ऑलमोस्ट एवरी अदर डे कर दिया, सेकंड दूसरे तीसरे दिन करना ही पैंदा मनु, क्योंकि है तो इंसान ही ना, जाने अनजाने निकल जाना मुँह चो किसी वास्ते कुछ, कई बारी पता भी नहीं चलता, कई बारी पकड़ ले दा अपने आप नू, कई बार नहीं पता चलता। अगर तुसी अपने आप नू पकड़ सको, जदों भी तुसी पकड़ लगो अपने आप नू कि ओ मैं तो फिर कंप्लेन कर दीती, मैं तो फिर यदि बुराई कर दीती, उसी वेले उस इंसान के बारे 10 अच्छियां गल्लां बोलो, सोचो अपने मन च ही सोचो उहदे च कीड़ियां 10 चंगियाइयां है। कुछ तो चंगियाइयां होंदियां है ना हर इंसान च, उहदियां 10 चंगियाइयां याद कर लो, तुहाडा रिश्ता वापस उसी लैवल ते आ जाएगा। अगर तुसी उहनूं बेहतर करना चाहते हो तो यह प्रैक्टिस रोज़ कर सकते हो, हर रोज़ उहदे बारे च 10 चीज़ां अच्छियां सोचो, और तुसी सोचो वी ऑल आर वाइब्रेशंस, असीं सारे एनर्जी हाँ ना, और एनर्जी वाइब्रेट करती है। तुसी कभी अपना मोबाइल वाइब्रेशन ते रखे, देखियो कितना वाइब्रेट करता है, ऐसे ही असी सारे वाइब्रेट करते हैं, क्योंकि है असी सारे एनर्जी। तो होंदा की है, असी कहने ना तेरी मेरी वाइब नहीं मिलती, अजकल के बच्चे बहुत बोलते हैं वाइब्स नहीं मिलदियाँ साड़ियाँ, वाइब्स की होंदियाँ हैं, वाइब्स इज वाइब्रेशन। तुसी जब कुछ नैगेटिव वाइब्रेशन किसी नूं भेजते हो तो वापस भी वाइब्रेशन नैगेटिव ही आती है, अगर तुसी पॉजिटिव भेजते हो तो पॉजिटिव होके ही वापस आएगी। मनु एक कहानी याद आ गई, मैं बचपन च सुनी सी कि एक राजा सी और एक लकड़हारा सी, लकड़हारे ने चंदन की लकड़ी कट्टी, तो उन्हें चंदन की लकड़ी कट्टी, तो हुण चंदन तो सारे नहीं खरीद सकते, वो सड़क के किनारे बैठा है और कह रहा है राजा मर जाए चंदन बिक जाए, राजा मर जाए चंदन बिक जाए। राजा उत्थों सैर करन निकलिया सीगा, उहदे पिछे उहदे सिपाही सीगे, ते उहने कहा इहनूं ना जेल च बंद कर दिओ, तो सारे हैरान भी इहने की कीता, राजा ने कहा तो मनना ही पएगा, उहनूं जेल च पा दिता। कुछ टाइम बीतिया तो उहनूं अहसास होया कि मैं जेल च क्यों आ गया, शायद मैं राजा वास्ते गलत बोलिया इस करके, तो उन्हें कहना शुरू करता राजा ना मरे चंदन ना बिके, राजा ना मरे चंदन ना बिके। राजा कहते ना जेल का मुआयना करन आया, तो उन्हें देखा कि एक पूछा इन्हें की गुनाह किया, कहते जी कुछ नहीं सी किया, तुसी क्या इन्हें जेल च पा दो, असी पाता, नहीं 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 इन्हें छड़ दो, क्योंकि उन्हें वाइब्रेशनस चेंज कीतियां अपनिया। जब तुसी अपने किसी एक रिश्ते वास्ते, कोई एक रिश्ता आज सोच लो, उदे वास्ते 10 चीज़ां जोड़ियां उदियां अच्छियां हैं, उदे वास्ते उदा शुकराना करो, तुसी हैरान हो जाओगे कि वो इंसान दा बिहेवियर तुहाडे वल अपने आप बदल जाएगा। जिस चीज़ तुसी बरसां तो करवाना चाहते हो, कह कह के थक गए हो, वो बंदा अपने आप करना शुरू हो जाता है, गुस्सा करना छड़ देगा, तुहाडी गल अपने आप माननी शुरू हो जाएगी, तुसी हैरान हो जाओगे। बच्चों नाल ही ट्राई करके देख लो, बेशक अगर तुहाडे बच्चे तुहाडा कहना नहीं मानते, क्योंकि मेरे मैं ये प्रोग्राम्स कर दी हाँ, तो मेरे पार्टिसिपेंट्स, बहुत पार्टिसिपेंट्स ने यह शेयर किया है कि उन्होंने रिश्ते अपने आप, जिन्हां नाल भी उन्होंने कुछ अनबन सीगी या रिश्ता इन्ना अच्छा नहीं सीगा, वो अपने आप सुधरने शुरू हो गए रिश्ते। गल इत्थे ही नहीं मुकदी, तुसी भी एक बेहतर इंसान बन जाते हो जब तुसी शुकराने करने शुरू कर देंदे हो और लोगों अच्छाइयां देखनिया शुरू कर देंदे हो। तुहानू आप नू शायद ना पता चले, पर तुहाडे सामने तुहाडे आस पास वाले लोगों नू पता चलेगा कि तुसी किन्ने बदल गए। तुहानू गुस्सा घट आएगा, तुसी ज़्यादा पेशेंट हो जाओगे, कंपैशनेट हो जाओगे, लोगों उत्ते दया करन लग पाओगे, अपने आप च प्रसन्न रहना शुरू हो जाओगे। बड़ी हैरानी होएगी सानू जान के कि यह छोटा जिहा शुकराना जिहड़ा तुसी अपने रिश्तियां वास्ते करोगे उहदे नाल तुहाडी जिंदगी किस तरह बदल सकती है। नाउ दूसरा जिहड़ा एरिया है साडी लाइफ दा जिहड़ा सानू स्ट्रैस दिंदा है, वह है हैल्थ। कोविड तो बाद यह वाला एरिया कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट हो गया, इस तो पहले लोग इन्नी परवाह नहीं सी करते होंगे,
उस दौरान लोगों को महसूस होया कि हेल्थ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जान है तो जहान है। तुसी देखिया जब सैकेंड वेव आई सी, जिन्हों को करोड़ों रुपया सिगा, वह भी ऑक्सीजन वास्ते सड़कों पर धक्के खा रहे सिगे, किसी हस्पताल च उन्होंने जगह नहीं सी मिल रही, थान नहीं सी मिल रही। जान है तो जहान है। तुसी ये भी देखा होगा कि बड़े सारे लोग ऐसे होंगे है जो अपना बड़ा ध्यान रखते हैं अपने खान पीन का, एक्सरसाइज का, वॉक का, फिर भी वो उन्होंने तकलीफ हो जाती है। क्यों? उन्होंने शुकराने नहीं किते, उन्होंने उस परमात्मा दे दित्ती इस देह दे, इस खूबसूरत टेंपल दे, एक तरह का टेंपल ही है, ये शुकराने नहीं किते। अक्सर सानू तकलीफ जब होंदी है ना तो सानू एहसास होंदा है कि साड़ी साड़े कोल चीज़ है। जब तक सिर दर्द ना होए, कभी किसी ने सोचा कि मेरे को सिर भी हैगा? कभी भी नहीं सोचा। जब पैर च सट लग जाए तो लगता हाए मेरे पैर च सट लगी, पर उस तो पहले पैरों तो किन्ना काम लगता है, कभी सोचा ही नहीं पैरों बारे। तो अज मैं तो एक छोटी जी एक एक्सरसाइज जी करावगी जिद तुम समझ सकते हो कि शुकराने किदा करने हैं। तो आई वुड रिक्वेस्ट सारे जने थोड़ी देर वास्ते अखा बंद कर लो, तो जो मैं बोल रही हूँ उन्होंने सुनो और मन ही मन शुकराने करने हैं। अपने पैरों के बारे सोचो, अपनी लत्तां दे बारे सोचो। जब तो तुसी चलना शुरू किया, जिन्नी भी तुहाडी उम्र है अज, इन्हां पैरां ने, इन्हां लत्तां ने तुहाडी किन्नी सेवा कीती है। तुहाडा सारा वजन चुक के तुरदे है, तुहानूं एक जगह तो दूसरी जगह लैके जांदे है, इना करके तुसी खड़े हो सकते हो, बैठ सकते हो, तुर फिर सकते हो, गड्डी चला सकते हो, सीढ़ियां चढ़ सकते हो, और बचपन च पता नहीं किन्ना खेड़ा खेड़ियां तुसी इना करके। आज भी तुसी अपने आप बाथरूम तक जा सकते हो, किसी दे मोहताज नहीं हो, इत्थे गुरुद्वारे तक चल के आए हो, पौड़ियाँ चढ़ के आए हो, लिफ्ट च भी आए हो, पर आए तो लत्तां नाल ही हो ना, पर कदी तुसी इन्हां दा शुकराना कीता है? शुकर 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 करो अपने पैरां दा, अपनियां लत्तां दा, जिन्हां ने तुहानूं इन्ने साल तो इन्ना सपोर्ट किया है। महसूस करके थैंक यू बोलो, शुक्र, धन्यवाद, थैंक यू। अपनियां बाहां दे बारे च सोचो, हत्थां दे बारे च, उंगलियां दे बारे च, जिस वेले तो तुसी उठदे हो इन्हां दा किन्ना इस्तेमाल करते हो, कुछ चुकन वास्ते, रखन वास्ते, दरवाज़ा खोलन वास्ते, ब्रश करन वास्ते, इश्नान करन वास्ते, कपड़े पान वास्ते, अपने केस सवारन वास्ते, खाना खान वास्ते। अगर काम कर दो तो रसोई दे काम करन वास्ते, खाना बनान वास्ते, अगर काम ऑफिस कर दो लैपटॉप ते काम करन वास्ते, कंप्यूटर ते काम करन वास्ते, होर नहीं तो आजकल मोबाइल ते सारा दिन लगे रहने असी, मोबाइल ते काम करन वास्ते किन्ना कुछ काम असी इन्हां तो लैने आ, पर कदी शुक्र नहीं किया इन्हां दा। आज दिल तो इन्हां दा शुक्र करो, शुकराना करो अपनी बाहां दा, अपने हत्थां दा। महसूस करो किन्ना
ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ 'ਚ ਟ੍ਰਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਸੈਲਸ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਬਣਿਆ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ। ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸੈਲਸ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਰੋ, ਸ਼ੁਕਰ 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 ਮੇਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸ਼ੁਕਰ। ਸਾਡੀ ਪੰਜ ਸੈਂਸਿਸ, ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਕਿੰਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਰਸਤਾ ਦੇਖ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਪੜ੍ਹ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਪਾਠ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਮੋਬਾਈਲ ਦੇਖ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ। ਆਪਣੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਚਹਿਕਣਾ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੋਇਲ ਦੀ ਕੂਕ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਕੰਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ। ਇਹ ਨਾਸਿਕਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਗੰਧ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਸੁਗੰਧ, ਜਦ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਖਾਣੇ ਦੀ ਗਰਮ ਗਰਮ ਖਾਣੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕਿੰਨੀ ਅੱਛੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਸੁਗੰਧ। ਬਾਰਿਸ਼ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਬੂੰਦ ਜਦ ਮਿੱਟੀ 'ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਸੌਂਦੀ ਸੌਂਦੀ ਸੁਗੰਧ। ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਨਾ ਆਪਣੇ ਨੱਕ ਦਾ। ਟੇਸਟ, ਇਸ ਟੇਸਟ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਟੇਸਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਸਵਾਦ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਸਵਾਦ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸ਼ੂਗਰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਵਧੀ ਹੋਏ, ਮਿਠਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ? ਸਵਾਦ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਟੇਸਟ ਬਡਸ ਵਾਸਤੇ ਥੈਂਕ ਯੂ। ਜਦੋਂ ਕੋਵਿਡ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੋਈ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਉਹ ਸੁੰਘ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੇਸਟ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਸਾਰੇ ਤੜਪ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕਿ ਕਦ ਆਏਗਾ ਟੇਸਟ, ਕਦ ਆਏਗੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮੈਲ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸੈਂਸਿਸ। ਨਾਓ ਲੈਟਸ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਟੱਚ, ਸਪਰਸ਼। ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਟੱਚ ਹੈ ਨਾ, ਸਪਰਸ਼, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਠੰਡਾ ਹੈ, ਕੀ ਗਰਮ ਹੈ, ਕੀ ਖੁਰਦਰਾ ਹੈ, ਕੀ ਸੋਫਟ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਖਰੀਦਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਪਹਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਛੂਹ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਕੈਸਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹੱਥ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਨਾ, ਚਿੰਤਾ ਨਾ ਕਰ, ਸਭ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਟੱਚ ਕਿੰਨਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਸੈਂਸਾਂ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਰੋ, ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਮੇਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਕੀ ਕੁਛ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਦਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੇਰੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ। ਦਾਤ ਪਿਆਰੀ ਵਿਸਰਿਆ ਦਾ ਤਾਰਾ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸੁਪਰ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਕੋਈ ਰਿਪਲੇਸਮੈਂਟ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬਣੀ। ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਰਿਸਰਚ ਹੋ ਜਾਣ, ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ, ਇਸ ਬ੍ਰੇਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿੰਨੀ ਕੰਪਲੀਕੇਟਿਡ ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਪੂਰੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਇਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ। ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਔਰਗਨਸ ਦਾ, ਲੰਗਸ ਦਾ, ਲਿਵਰ ਦਾ, ਕਿਡਨੀ ਦਾ, ਡਾਇਜੈਸਟਿਵ ਸਿਸਟਮ ਦਾ, ਸਭ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੋ ਅੱਜ। ਅਗਰ ਇੱਕ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਲ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹਦੇ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਵੇਲੇ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ, ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ।
सब तो खूबसूरत और सब तो इंपॉर्टेंट साडे शरीर का हिस्सा है साडा दिल, जड़ा माँ दे गर्भ तो लैके साढ़े आखिरी सांस तक साडा साथ देंदा है, हर वेले तड़कदा है, साडे ब्लड नू प्यूरीफाई करके सारी बॉडी च भेजता है, साडे हर दुख सुख नू हर झटके नू सहंदा है, साडे ब्रेकअप्स नू सहंदा है, साडे दिल दे हर दुख नू अपने च समा लैंदा है, उस दिल दा शुक्र। अपने पूरे इस परमात्मा दे दित्ते होए स्वरूप दा, इस शरीर दा शुकराना करो, शुकर शुकर शुकर। महसूस करो कितना कुछ दित्ता इस परमात्मा ने, बहुत दिया देने वाले ने तुझको, बहुत बहुत शुक्र है, शुक्र है, शुक्र है। तुसी अपनी अखां खोल सकते हो। जब असी शुकराने करते हैं ना, कई बारी साड़ी बॉडी च सेंसेशन जी होनी शुरू हो जाती है और बहुत बारी अखां च आंसू बहने शुरू हो जाते हैं। जब असी उसकी परमात्मा दी उस दित्ती हुई दात नाल और उस परमात्मा नाल जुड़ जाने हैं ना, तो अपने आप साड़ी अखां चो आंसू बहने शुरू हो जाते हैं। बस जब उस स्थिति ते पहुँच जाएंगे ना, साढ़े सारे काज वो आप सवारन पैंदा है, साड़ा भांडा सीधा हो जाता है, साढ़े भांडे दे साइज वधना शुरू हो जाता है। तो यह वाला जिहड़ा फॉर्मूला मैं दस्या ना कि एक कंप्लेन तो 10 पॉइंट थले जाता है, 10 सीढ़ियाँ थले जाता रिश्ता, अगर इसनों ही पल्ले बुलाओगे ना तुहाड़े रिश्ते सुधर जाएंगे। और तुसी अपने शरीर दे हर एक अंग नू जब तुसी शुकर शुकर करके उसका शुकराना करोगे ना, तुहाड़े सारे शरीर दे दुख हौली हौली आपे ठीक हो जाएंगे। लोगों ने कैंसर क्योर किए हैं सिर्फ शुकराने नाल। मैं ऐ नहीं कहांगी कि तुसी दवाइयाँ ना खाओ, मैं ऐ नहीं कहांगी कि जड़ी भी थेरेपीज तुसी लै रहे हो वो ना लो, पर जिन्नी वारी भी तुसी दवाई खाते हो, खान वेले दवाई नू तुसी अगर उस जल नू ऐ कह के पींदे हो कि थैंक यू शुकर तू मेरे मनु क्योर किया है, तू मनु हील किया है, तुसी हैरान होगे तुसी कितनी जल्दी क्योर हो जाओगे, डॉक्टर्स भी हैरान हो जाएंगे। तुसी जानते हो सरोवर क्यों होंगे गुरुद्वार च? असी सरोवर देखे हैं ना गुरुद्वार च, क्यों होंगे है? क्योंकि वाटर च एक क्वालिटी होंगी है, वो एबजॉर्ब करता है। तुसी उस वाटर नू एक्चुअली चार्ज कर सकते हो, चार्ज। तुसी देखा होगा कई बारी लोग अमृत बना के पींदे है ना, कटोरी च जल रख के उत्ते हाथ रख के कोई शब्द पढ़ के पींदे है। मैं इस तरह ही आई हाँ, मेरी माँ ने 9 महीने हर महीने एक नवा शब्द का पाठ करके अमृत पींदी सी, बिकॉज डॉक्टर्स ने कहा सी हो नहीं सकता, और मैं 10 साल तो बाद उन्होंने विआह दे 10 साल बाद हुई सी, तो मैं अमृत नाल ही बनी हाँ। तो अमृत क्योंकि वाटर से क्वालिटी होंगी है कि वह अबजॉर्ब कर लैंदा है। जेड़े भी गुरुद्वारों में सरोवर होंगे है, जिन्नी गुरबाणी उत्थे पढ़ी जा रही है वह गुरबाणी का सारा असर उस पानी दे विच होंदा है। अगर तुसी अमृतसर जाके इनान करो, क्योंकि उत्थे 24 घंटे उत्थे गुरबाणी का पाठ चल रहा है, किते ना कोई बैठा या तो जप कर रहा है या तप कर रहा है या कोई पाठ चल रहा है या कीर्तन चल रहा है। और किन्ने सालों तो उस सरोवर दे विच उस बाणी का असर है, इस करके वो अमृत बन गया। तो जदों तुसी पानी पियो ना दवाई खाने वेले या वैसे भी पियो, तो तुसी जो भी कह के उस पानी नू पियोगे ना, वो पानी उस तरह ही असर करेगा तुहाडे उत्ते। अगर तुसी पानी पीने वेले कहोगे ना कि थैंक यू तू मेरे शरीर नू स्वस्थ रख रहा है, तो तुसी हैरान होगे हौली हौली तुहाडा शरीर अपने आप स्वस्थ होने लग पाएगा। ये छोटिया छोटिया चीज़ा अगर तुसी अपनाओगे ना, तुसी अपनी जिंदगी नू सुधार सकते हो, उस तरह का बना सकते हो जैसा चाहते हो, सिर्फ शुकराने नाल।
ਨਾ ਉਹ ਤੀਸਰਾ ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪੈਸਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਇਹਨੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਬੋਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਸਾ ਇੱਕ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਿਨਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚਲਾਉਣਾ ਔਖਾ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੈਸੇ ਬਾਰੇ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਵਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਸਾ ਦੇਖ ਕੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਆਉਂਦੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਰੋਕ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੱਕ ਆਉਣ ਤੋਂ ਰੋਕ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਨਾ ਪੈਸਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 10 ਰੁਪਏ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੋ ਕਿ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਦਾਤਾ ਤੂੰ 10 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤੇ ਮੈਨੂੰ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ 1000 ਮਿਲੇ, 10 ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ 10 ਹੀ ਮਿਲੇ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਰੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਪੈਸੇ ਆਉਣ ਦੇ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਸਿਰਫ ਸੈਲਰੀ ਜਾਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪੈਸਾ। ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਘਰ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਬਿਸਕਿਟ ਦਾ ਪੈਕਟ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਸਮਝ ਲਓ, ਉਹ ਵੀ ਪੈਸਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਖਰਚਿਆ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸਾ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪ ਖਰੀਦਦੇ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਖਰਚਦੇ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਬਿਸਕਿਟ ਕੋਈ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਪੈਸੇ ਦਾ ਨਿਰਾਦਰ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਦੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਿਫਟ ਦੇਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ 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 ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਜੀ, ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਦਿਓ, ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਦਿਓ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਦੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਨਾ ਕਹਿਆ, ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਨਾਲ ਲੈ ਲੈਣਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਉਣ ਤੋਂ ਰੋਕ ਰਹੇ ਹੋ। ਡੋਂਟ ਸੇ ਨੋ, ਜੋ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਕੇ ਲਓ, ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ। ਦੂਸਰਾ, ਸਾਡਾ ਜਦ ਬਿੱਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿੰਨਾ ਬਿੱਲ ਆ ਗਿਆ, ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਇੰਨਾ। ਪਰ ਸੋਚੋ ਨਾ, ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਤਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਆਇਆ, ਪਹਿਲੇ ਬਿਜਲੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਮਹੀਨਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਿਜਲੀ, ਉਸ ਬਿਜਲੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ ਆਪਣੇ। ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਏਸੀ ਚਲਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੈਜਟਸ ਚਲਾਏ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਿਚਨ ਦੇ ਗੈਜਟਸ ਚਲਾਏ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨੂੰ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੈਪਟਾਪ ਨੂੰ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਟਰਨੈਟ ਉਹਦੇ ਥਰੂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਬਿੱਲ ਆਏ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਏ ਵੀ ਨਾ ਕਿ ਬਿੱਲ ਇੰਨਾ ਆਇਆ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਸਵਿਚ ਕਰੋ ਔਰ ਸੋਚੋ ਇਸ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਫਾਇਦੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰੇਗਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਵੱਲ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ। ਹੁਣ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਨਾ ਹੋਏ, ਉਹਨੂੰ ਬਿੱਲ ਦੇਣੇ ਹੋਣ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਫੀਸ ਦੇਣੀ ਹੋਏ, ਕਿਰਾਇਆ ਦੇਣਾ ਹੋਏ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਤਾਂ ਹੋਏਗੀ ਨਾ, ਵਰੀ ਹੋਏਗੀ ਹੋਏਗੀ। ਪਰ ਅਗਰ ਉਹ ਵਰੀ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲਾ। ਅਗਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ 10 ਰੁਪਏ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਔਰ 100 ਰੁਪਏ ਵੀ ਹੈ ਨਾ, ਅਗਰ ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਨਾ ਔਰ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਕਿੱਦਾਂ ਪੈਸੇ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੈਸੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵਰੀ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਏ ਔਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਣ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿੱਲ ਦੇਣਾ ਹੋਏ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੋਂ ਪੈਸੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਆਈ ਮੀਨ ਆਈ ਰਿਮੈਂਬਰ ਪਿਛਲੇ ਅਭੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਵਿਆਹ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਵੀ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਸ਼ਿਮਲਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਖਰਚ ਦਿੱਤੇ ਆ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਟਰੈਵਲ ਦੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਟਲ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜ ਦੇਣਾ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ। ਐਂਡ ਯੂ ਵੋਂਟ ਬਿਲੀਵ ਇਟ, ਮੈਂ ਹਾਲੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪਹੁੰਚੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਰਸਤੇ 'ਚ ਹੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚ ਕੁਛ ਪੈਸੇ, ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਆਲਰੇਡੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਹੋ ਗਏ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹੀ ਸੀਗੇ ਪਰ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਕਿਉਂ ਆਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮੰਗੇ। ਉਹ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਕੇ ਮੰਗੋ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਵਰੀ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਰੁਕ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਜਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲੇ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਜਦ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹੋ ਉਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕਮਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਪੈਸਾ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ,
तद तक तुसी की चीज़ां तुहाडे वास्ते कीतियां लोकां ने, जो तुसी छोटे सी ते तुहानू खान नू दित्ता, तुहाडे सिर ते छत भी सी, मंजा भी सी सौण वास्ते, ब्रश, नहाउण वास्ते साबुन, शैंपू, टॉवल, सब कुछ सीगा। स्कूल जाना शुरू किया, स्कूल दी फीस, यूनिफॉर्म, किताबां, शूज, पिकनिक ते भी कदी गए होगे, ये सारे पैसे तो किसी ने खर्चे है ना, किसी ने तो खर्चे है ना पैसे, पर असी कदी शुक्र किया ही नहीं। साढ़े वास्ते तो इट इज टेकन फॉर ग्रांटेड कि माँ बाप है, उन्होंने तो फर्ज है करना, फर्ज है करना, असी यही मान के चलते हैं ना। पर अगर ए सोच के साडा नुकसान हो रहा है तो शुकराने करन च की फर्क पैंदा है। तुसी हर उस चीज़ वास्ते शुकराने करो जो तुहाडे वास्ते किसी ने कीती है और उहदे च उहदा पैसा लग्या है। जिद्दां तुसी बाहर किसी नाल खान गए, नो वेंट आउट, फ्रेंड्स नाल मिलके कॉफी पीन गए या खाना खान गए, किसी होर ने बिल पे किया, हुंदा ही है ना, चार पांच दोस्त हुंदे आ ते इक कहिंदा मैं दे रहा हूँ पैसे, उहदा शुकराना, परमात्मा का शुकराना कि मैं खादा, इस बंदे ने इहदे पैसे पे किते, क्योंकि अगर वह नहीं करता तो तुसी कर देना। सिर्फ यह अज का दिन करना कि सारिया चीज़ा याद करना, बचपन तो लैके हुण तक जिन्हें भी तुहानू कुछ दिता है जिहदे उत्ते पैसा लगा है, जिन्ना तुसी शुकराना करना शुरू करोगे उन्ना पैसे दे दरवाजे खुलणगे जिहड़े तुसी आप बंद किते है। सो एक यह प्रैक्टिस अज जरूर करना, ठीक है। और दो तीन गल्लां होर मैं कहनियां चाहवांगी जो मैं प्रैक्टिस कर दी, मैनू फायदा होया। कोविड के टाइम ते मैनू किसी ने भाई गुरशरण सिंह जी का जिहड़ा सवेरे सिमरन होंदा उहदा लिंक भेजिया, तो जदों सिमरन कराते हैं ना तो उहदे च वह कई बार विजुअलाइज कराते हैं, इमेजिन कराते हैं कि तुसी हरिमंदर साहब के दर्शन करन जा रहे हो। तो वह की कहिंदे है, वह कहिंदे है कि जब तुसी पौड़ियाँ उतर के परिक्रमा च पहुँचते हो ना, उतों लैके जब तक तुसी दरबार च जाके अरदास करदे हो, तुसी हर कदम ते सिर्फ वाहिगुरू बोलना है। खब्बा पैर रखना वाहिगुरू, सज्जा पैर रखना वाहिगुरू, फिर खब्बा वाहिगुरू, फिर सज्जा वाहिगुरू। अक्सर की हुंदा है, अक्सर साडे नाल कोई हुंदा ते असी गल्लां करदे करदे परिक्रमा करदे करदे गुरुद्वारे दे अंदर जाने हैं, या क्योंकि दिमाग तो खाली रहिंदा ही नहीं है, दिमाग च कुछ ना कुछ विचार आते रहिंदे है, उन्हें इदा किया, अच्छा मैं हूँ यह करना है, या तो पास्ट च होंने असी या प्रेजेंट फ्यूचर च होंने, दोनों के चल रहा हों कुछ ना कुछ। प्रेजेंट असी होंगे ही नहीं, प्रेजेंट च रहने वास्ते एक एक्सरसाइज प्लस शुकराने करन दा इस तो अच्छा तरीका कोई है ही नहीं कि तुसी हर कदम पर उस परमात्मा की उस्तत करो। असी कहने ना वाह गुरु, ओ परमात्मा तू वाह है जो सानू अंधियारे तो उजियाले वाले जा रहा है, नैगेटिविटी तो पॉजिटिविटी वाले जा रहा है ना, उस परमात्मा दा असी उस्तत कर रहे हैं, वाहिगुरु कह रहे हैं उन्हों वाह गुरु। तो तुसी जब किसी की कहते ना प्रशंसा करते हो तो भी तुसी उन्हों शुकराना ही दे रहे हो, तो तुसी जब वाहगुरु बोलते हो ना तुसी उस परमात्मा की उस्तत ही कर रहे हो। तो एक छोटा जा काम तुसी कर सकते हो, अपने घर तो जब गुरुद्वारे वास्ते चलो, जिस वेले अपने घर तो गुरुद्वारे वास्ते चलो उस टाइम तो लैके जब तक तुसी दरबार च पहुँचते हो अपने हर कदम पर वाहगुरु वाहगुरु ऐ कर सकते हो। इन्ना शुकराना शायद तुसी जिंदगी च पहले कदी नहीं किया होगा जिन्ना तुसी वो एक दिन च कर सकते हो, और अगर तुसी इनू रोज़ करोगे तो तुहाडे का सारे काज वाहिगुरु आपे सवारेगा, अपने आप रस्ते खुलते चले जाएंगे, अपने आप ऐसे सबब मिलते जाएंगे कि तुहाडे सारे काम आपे हो जाएंगे, ऐसे बंदे मिल जाएंगे जो तुहानू रस्ता दिखा देंगे या तुहानू उस मंजिल तक पहुँचाने च तुहाडी सहायता कर देंगे। तो एक ऐ वाली प्रैक्टिस जरूर करो, जरूरी नहीं है सिर्फ गुरुद्वारे वास्ते करनी है, तुसी अपने काम ते जाने वाले भी कर सकते हो, अपने घर तो गड्डी तक चलन वास्ते तुसी हर कदम ते वाहिगुरु बोलो, वाहिगुरु नहीं बोलना चाहते थैंक यू बोल दो, शुकराना बोल दो, शुकर बोल दो, जो तुहानू आसान लगता है। गल एक ही है,
गल इको ही है, तुसी शुकर बोलो या वाहेगुरु बोलो। तो तुसी अपने घर तो जिथे भी जा रहे हो उत्थे वास्ते तुसी हर कदम ते वाहेगुरु या शुकर बोलते जाओ। इस शुकराने नाल जिंदगी दे हर एरिया जिथे भी तुहानू स्ट्रेस है, जिथे भी तुहानू परेशानी है, उहदा हल सिंपल, बहुत सिंपल है, शुकराना। अगर किसी नू किसी पर्टिकुलर एरिया च कोई परेशानी है ते तुसी मेरे नाल गल कर सकते हो, मैं तुहानू होर उहदे तरीके दस सकदी हाँ। क्योंकि अज क्योंकि टाइम लिमिटेड सीगा तो मैं सारा कुछ इहदे विच लियाना चाहती सी, तो इस करके आई जस्ट वॉन्टेड टू पुट एवरीथिंग टूगैदर। शुकराने वास्ते अगर असी यह सोचते हैं ना कि साडा काम चंगा नहीं चल रहा, कई लोगों को यह होंदा कि मेरा काम नहीं चंगा चल रहा, बिजनेस अगे नहीं वध रहा, कई लोगों को यह लगता कि मेरी नौकरी च मैनू प्रमोशन नहीं मिल रही। पर एक चीज़ का हर सिचुएशन च ना तुसी शुकराना ढूंढ सकते हो, हर इंसान शुकराना ढूंढ सकते हो, हर सिचुएशन शुकराना ढूंढ सकते हो। अगर तुहाडा काम अच्छा नहीं चल रहा तो तुसी इस वास्ते शुकराना कर सकते हो कि तुहाडे कोल काम है जड़ा हुण तक अच्छा चल रहा सी, हुण नहीं चल रहा तो देखना है कि क्यों नहीं चल रहा। तुहाडे जिन्ने भी वर्करस हैं तुसी उन्हां नूं डांटदे तां नहीं हो, हर वेले उन्हां नूं दुत्कारदे तां नहीं हो। अगर तुसी यह कर रहे हो तो तुहाडा काम नहीं वधेगा। जिहड़ा भी बंदा तुहाडे कोल काम कर रहा है, जिन्ना भी वह कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है तुहाडे काम वास्ते, उहदे वास्ते उहदा शुकर करो। उहदे सामने जाके शुकर करन दी लोड़ नहीं है, मन च करो। तुसी कहोगे अगर उहनूं कह देता तो सिर ते बैठ जाएगा, समझदी हाँ, ना कहो उहनूं, अपने मन च करो। तुसी अपने मन च जदों उहदा शुकराना करना शुरू करोगे ना, उहदा बिहेवियर अपने आप बदल जाएगा, वह अपने आप रिसपोंसिबल हो जाएगा, वह अपने आप अपना सारा काम ठीक ठाक करना शुरू हो जाएगा। अगर तुहाडा किसी कस्टमर दे नाल या किसी वेंडर दे नाल कोई तुहाडा वेंडर तुहानू लगता तुहानू चीट कर रहा है, पर तुहाडे कोल उह वेंडर है, उहने तुहानू सप्लाई किया है कुछ जिहदे करके तुहाडा काम चलिया, तो तुसी उहदे वास्ते उहदा शुकराना कर सकते हो। जिस तरह तुसी शुकराना करना शुरू करोगे, हाँ लीगली जो एक्शन लेना वह लो, पर जो भी उन्हें तुहाडे वास्ते कीता है उहदे वास्ते शुकराना देना शुरू करो, तुहाडे काम अपने आप वधना शुरू हो जाएगा। मैंने बहुत लोगों की दुकानों पर देखा है, लोग अपने दुकान पर सुखमनी साहब का पाठ चला के रखते हैं या फिर नाम सिमरन चला के रखते हैं, पर नाल ही नाल अपने सारे जड़े काम करने वाले उन्होंने हर वेले दुत्कार दे भी रहिंदे है, की फायदा? उहदा कोई फायदा नहीं है। क्योंकि तुसी जब तक शुकरानिया च नहीं आओगे तो जिहड़ा भी काम तुहाडा सवरन वाला सी ना वह भी नहीं सवरेगा, वह भी रुक जाएगा। इस चीज़ नूं असीं अगर संभल जावांगे ना तो साडे वास्ते जिंदगी ते हर परेशानी नूं हर औकड़ नूं कहिंदे ना हिम्मत नाल सोजी नाल उहनूं सॉल्व करना आ जाएगा। तो मैं बस इन्ना ही कहना चाह रही हाँ कि हर वेले उसनूं याद रखो, सो क्यों विसरे जिन सब किछ दिया, जिन्हें इन्ना सोहना शरीर दिता है सानू एक दूसरे नूं मिलन वास्ते, यह थां दिता जिथे बैठ के असी उस परमात्मा की उस्तत कर सकते हैं, इत्थे भी बैठ के अगर असी एक दूसरे दे नाल कुछ बैर भाव रख्या मन च या मन मुटाव रख्या तो साडे आन का कोई फायदा नहीं है। असी सिर्फ आ के एक रिचुअल कर रहे हैं कि आए जी मत्था टेकया चले गए, इत्थों जो भी असी सुन के जाने चाहे वह रागी सिंह जो कीर्तन करते हैं उहदे विच जिहड़ी तुक बोली जा रही है या जो हुक्मनामा लिया जा रहा है उहदे विच जो भी गुरु साहब सानू कह रहे हैं, अगर असी उहदे विचों एक तुक एक लाइन भी अपने नाल वापस लैके जाइए और अपनी जिंदगी उहनू उतारन की कोशिश करिए, तां ही साडा आना इत्थे आना सफल है। तो सुखमनी साहब का पाठ करो ते छेवीं अष्टपदी जदों भी पढ़ो उस वेले जरूर याद रखना कि की कुछ है जिहदे वास्ते असी उहदा शुकर करना भुल गए हाँ, असी दात च फस गए हाँ, दातार नूं भुल गए हाँ। सो मैं इन्ना ही कह के समाप्ति करांगी। सारयां दा बहुत बहुत शुकराना, तुसी सारयां ने बड़े पेशेंटली मैनूं सुनिया, मैनूं नहीं पता मैं की बोलिया, जो उन्होंने बुलवाया मैं बोल दिता है, ते तुहानूं कुछ अच्छा लगा होए तो जरूर आप जी अपने नाल लेके जाना, कुछ ना अच्छा लगा होए तो अपनी बच्ची समझ के माफ़ कर देना। एंड थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुकराना
वालिया वीर जी का और चड्डा अंकल जी का, जिन्होंने मैं मौका दिता कि मैं आप जी के सामने खड़ी हो सकी या कुछ बोल सकी। वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतेह।